अगर आपके बच्चे को भी इस मौसम में बार बार सर्दी खांसी हो रही है तो ये आयुर्वेदिक होम रेमेडी आप अपने बच्चे को पिला सकते हैं। इसमें आपको तुलसी के पत्तों को और अदरक को अच्छी तरह से पीस लेना है और उसको छान कर उसका रस निकाल लेना है। तुलसी और अदरक में बहुत अच्छे एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल प्रॉपर्टीज होते हैं जो बच्चों को इन्फेक्शन से बचाते हैं। अदरक जो होता है वो एक नेचुरल डीकंजेसेंट होता है जो बच्चों के गले में फंसे हुए कफ और सूजन को कम कर देता है। इस रस में आपको 2 चम्मच शहद मिलाना है। हनी जो होता है वो एक नेचुरल कफ सप्रेसेंट होता है जो बच्चों को खासकर रात में होने वाली खांसी से आराम दिलाता है।